उत्तराखंड उधम सिंह नगर सितारगंज में अचानक कोहरे ने दी दस्तक। रोड पर आवाज आई कोई बंद और मोटरसाइकिल और बड़ी गाड़ियों की लाइट जलाकर ढूंढ रहे हैं। रास्ता बड़े हादसे की हो सकती है आशंका और आसपास की बिल्डिंग भी नहीं दिखाई दे रही है। संवाददाता उस्मान अंसारी की खास रिपोर्ट। हमारे चैनल की हर पल की अपडेट्स पाने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें एवं सब्सक्राइब करें। नमस्कार।